हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं बर्ड्सकेयर चैनल और मैं हूं आपका दोस्त waseem अहमद। जैसा कि आपको आज नज़र आ रहा है कि आज हम किस बारे में बात करेंगे। आज हम ब्रीडिंग बॉक्स, सीड क्लीनर मशीन्स, इंक्यूबेटर और इसके अलावा हम ब्रूडर की बात करेंगे जो हर बर्ड लवर की ज़रूरत है, और इसकी पिक्चर भी आपको साथ साथ दिखाते रहेंगे। और ये हमारे एक दोस्त हैं, रावी रोड पे इनकी रहाइश है। ये लकड़ी के प्लाई के बड़े खूबसूरत और पायदार बॉक्स बनाते हैं। जिस भाइयों को चाहिए हो वो इनसे रब्ता कर सकता है। इनका नाम और नंबर डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, और ये लाहौर से बाहर भी कार्गो भी करा देते हैं। इसके बाद इंक्यूबेटर भी इनके पास अवेलेबल है। सीड क्लीनिंग मशीन की एक बहुत वसी तादाद इनके पास अवेलेबल है, मुख्तलिफ कलर की, मुख्तलिफ साइज़ की। जो चीज़ आपको चाहिए हो आप ऑर्डर पे बनवा सकते हैं। और लाहौर वाले तो ये रावी रोड पे इनकी रहाइश है। इनसे नंबर मैं इनका नाम डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप इनके पास विजिट करें और भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको इनसे इंशाल्लाह। और बर्ड लवर हैं ऐसे दोस्त जो बर्ड लवर खुद भी हों, उन्हें एहसास होता है कि बर्ड्स के लिए आपको, हमें और बाकी शौकीन हज़रात को बर्ड्स के लिए क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। इस सिलसिले में उन्होंने काविश की हुई है जिसमें वो अपने घर पे ही उन्होंने वर्कशॉप बनाई हुई है, जिसमें वो प्लाई के, लकड़ी के बॉक्स बनाते हैं। उसके अलावा वो बड़ी अच्छी सीड क्लीनर मशीन बनाते हैं जो प्रॉपर लकड़ी की बनी हुई है। और जैसा कि आपको तस्वीरों में नजर आ रहा है, इसके दो बड़े बड़े ड्रॉ हैं और दोनों तरफ ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक लगा हुआ है जिससे आर बार आसानी से देखा जा सकता है। और पावरफुल 220 फैन जिसकी स्पीड बड़ी अच्छी है और बड़ा अच्छा इसका रिजल्ट है। इस पे दाना बड़ा अच्छा साफ होता है। तो इसके अलावा ये ब्रूडर भी बनाते हैं। अगर आपको ब्रूडर भी चाहिए हो तो वो भी इनसे मिल सकता है। इनका नाम, इनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन पे अपलोड कर दूंगा, तो आप इनको कॉल करके मेरे रेफरेंस से भी आप इनसे बात कर सकते हैं। होप सो आपको जो भी चीज़ चाहिए हो, जिसमें क्या क्या चीज़ के पास अवेलेबल है वो मैं आपको बताता चलूँ। नंबर 1 बॉक्स जो कि हर बर्ड लवर को ज़रूरत होती है, प्लाई के, लकड़ी के, ड्रॉ वाले, जिस तरह के भी बॉक्स आपको चाहिए हों, सिंगल डोर, डबल डोर, ऊपर से डोर खुलने वाला, जो चीज़ आपको रिक्वायर्ड होगी उस हिसाब से आपको बॉक्स मिलेंगे। और बड़े अच्छे और बड़े करामत बॉक्स भी ये बनाते हैं। नंबर 2 सीड क्लीनर मशीन, जो बर्ड्स हज़रात शौकीन हज़रात हैं जिनके पास काफ़ी बर्ड्स हैं और उनको सीड्स क्लियर करने के लिए फूकें मारनी पड़ती हैं, उससे आपकी जान छूट चुकी है। ये देखें, बड़ी प्यारी और ख़ूबसूरत मशीनें हर कलर में अवेलेबल हैं। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, इसमें रेड, येलो, ग्रीन अवेलेबल है। और ये बड़ी अच्छी लकड़ी की बनी हुई है और फ्रंट पे और बैक पे इसका ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक लगा हुआ है। और इसके दो बड़े बड़े ड्रॉ भी आपको नज़र आ रहे होंगे। इसके अलावा ये बड़ा पावरफुल एक 220 का फैन इस पे राइट पे लगा हुआ है, जिसके साथ डिमर लगा हुआ है, जिसकी स्पीड आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके अलावा ये ब्रूडर भी बना रहे हैं। और उसके अलावा इंक्यूबेटर भी इनके पास अवेलेबल हैं। नीज के आपको जो चीज़ भी चाहिए हो वो आपको इनसे मिल सकती है। और आप मेरे रेफरेंस से भी बात कर सकते हैं, आपको और डिस्काउंट मिलेगा। अपना और अपने बर्ड्स का खूब ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम।